नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रवेश सैनी आशा होम्योपैथिक क्लिनिक पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी। ऐसी खांसी जिसमें बहुत ज़्यादा बलगम आ रहा है, स्पुटम आ रहा है और खांसने पर बहुत ज़्यादा बलगम प्रोड्यूस हो रहा है। ऐसी खांसी में होम्योपैथिक का वीजल मिक्सचर बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ये वीजल कंपनी का वीजल मिक्सचर जो फॉर्मूला है होम्योपैथिक सिरप, ये काफ़ी पुराना है, काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। अधिकतर स्मोकर्स जो होते हैं, जो बीड़ी का, धूम्रपान का, सिगरेट का ज़्यादा सेवन करते हैं, उनमें ये बलगम वाली खांसी रहने लगती है। या ट्यूबरकुलोसिस वाले पेशेंट जो होते हैं, टीबी वाले पेशेंट, उनमें बलगम बनने लगता है। और बच्चों में निमोनिया की कंडीशन होने पर भी, न्यूमोनाइटिस की कंडीशन होने पर भी निमोनिया में बलगम आने लगता है। बलगम पीला, हरा, गाढ़ा हो सकता है। बलगम हल्का सा आप खांसेंगे तो बलगम आ जाएगा, ज़्यादा जोर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ऐसी सभी बलगम वाली खांसी के लिए ये होम्योपैथी का वीजल मिक्सचर बहुत अच्छा रेप्यूटेड फॉर्मूला है। अधिकतर होम्योपैथिक डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये वीजल मिक्सचर सिरप आप देखिए दोस्तों, इसकी जो एमआरपी है 90 रुपये की एमआरपी है। ये 120 ml का 90 रुपये का है और बहुत प्रभावी, बहुत अच्छा रिजल्ट इसका बलगम वाली खांसी पर है। इसमें जो सांस की नली में सूजन हो जाती है, फेफड़ों में जो सूजन की वजह से बलगम बनने लगता है, उसको ये धीरे धीरे साफ करता है और पुनः जो हमारे फेफड़े होते हैं उनको नॉर्मल कंडीशन में लाता है। बहुत अच्छी मेडिसिन, होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें है दोस्तों, जिसमें एस्पिडोस्पर्मा, अगर साथ ही साथ बलगम में होने की वजह से सांस फूल रहा है, एस्पिडोस्पर्मा मदर टिंचर इसमें है। ब्रायोनिया जो म्यूकस प्रोडक्शन हो रहा है, म्यूकस जो प्रोड्यूस हो रहा है उसको कम करता है। हाइड्रेस्टिस्कैन है, एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन को ये ख़त्म करता है। इसमें आयोडम इपिकॉक, जो इपिकॉक बहुत अच्छी दवा है दोस्तों। जस्टिसिया जो खांसी बन रही है, खांसी के आवेग को कम करता है। सेम्बुकस नाइग्रा है, सिनेगा है। जितने वाली खांसी की, दमे की, सारी दवाइयों का एक बहुत अच्छा फॉर्मूला कॉम्बिनेशन है दोस्तों। इसकी सेवन की विधि मैं आपको बताता हूँ। ये 5 से, छोटे बच्चों में 5 ml 3 बार देनी है और बड़े लोगों में 10 ml 3 बार देनी है। गुनगुने पानी में आप लेंगे तो ज़्यादा असर करेगा। वीजल पिक्चर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये होम्योपैथिक वीजल पिक्चर बहुत ही रेप्यूटेड है, एक बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। अगर बलगम वाली खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल करिए, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे दोस्तों। अगर ये वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और मेरे